ढोल बजे नेट पे जा ही नहीं रहे। ट्रैक्टर वो खिंचला बोले हाँ यहाँ पर भरी सभा में दर्शक लोग मौजूद हैं। गवा के बुढ़े जो यहाँ पर ये जो रोड है हाँ इसमें मतलब कि प्रधान जी बाधा चौधर पास कर मेरे प्रधान जी हाँ मेरे प्रधान जी बहुत गाड़ी को ऐसे ले आए हाँ और दूर से बादल चौधरी देखिए यहाँ पर सब तो डेढ़ हो गया। हाँ इसमें मतलब कि इसमें कि हमारे 10 लाख नुकसान हो गया है। और प्रधान जी टोचन लगा रहे हैं काफी काफी गुस्से में लगा रहे हैं भारी सभा में आनी है। आमिर से पूछिए इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? क्या लगा बच्चा क्या कहना चाहेंगे?